सो हेलो गाइस, तो जय जगन्नाथ। तो वेलकम टू माय ब्लॉग्स। बहुत दिन हम ब्लॉग्स आसनी, तो बहुत बड़ा कहानी आरंभ कर, तो आपण मैंने सपोर्ट करूँ प्लीज। आउ वीडियो को लाइक करूँ, आउ जिते हम शेयर करूँ, आउ चैनल को नुआ आसले सब्सक्राइब करूँ। आम ए जाऊँ रिल्स करने तो आम लोकेशन को, तो आपण मानक सीधा लोकेशन देखा, तो रिल्स आम केमी कर आम के एंजॉय कर आपण मैंने वीडियो शेष जाए रुहतु। आ वीडियो प्लीज गोटे लाइक कर। तो गाइज आपण मैंने देखि पाते कि आम लोकेशन ला पहुंच के रेल स्टार्ट कर देलु एवं हमर रेल भी आम हेगला। केमी वर्षा सब ओदा है तो आम जाइनु रिल्स करने तो वर्षा पूरा जोर है आम पूरा तीन टा पिला बंची गलु आम ओदा हेनु। तो आम छतार जाऊँ देखो आम पाने केमी ओदा है सब जाऊँ गोटे गोटे छतार तीन जन लेखे आम दी जन जाऊँ आम पूरा देखो पूरा सार्ट फार्ट सब ओदा हो जाए पाने देखो केमी छुआ जाऊँ तीन जन गोटे छतार देखो केते जोर वर्षा उठे वर्षा हो आम पूरा ओदा ये तीन टा पिला आम बंची आम ओदा है पूरा तीन जन पिला छतार आम छता साहाଯ୍य आम आसिक पहुँची गने आम क्लब घर पाखे। आम क्लब घर पाखे वर्षा छाड़ा पर्यटन रहीमु से पिला माने तांको काम पलैबे से छता नहीं कि फाइनाली आम क्लब घर आम पूरा ओदारे आम यही पिला तीन जन एक पिला भी ना आस आस थैंक यू तम ओदा बहुत ओदा समस्त पूरा ओदारे पूरा मुंडा फुंडा पोछा पोछी कर